लिंटस सिरप के बारे में। इसका जो कंपोजिशन है वो डेक्स्ट्रोमेथार्पन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनेरामाइन मलेट एंड ग्वाइफेंसिन एंड अमोनियम क्लोराइड। इसकी जो मात्रा होती है वो 5 mg पर 5 ml डेक्स्ट्रोमेथार्पन की मात्रा होती है। क्लोरफेनेरामाइन मिलेट की जो मात्रा है वो 2.5 mg पर 5 ml है। एंड गाउनफेंसिन की जो मात्रा है वो 50 mg पर 5 ml है। एंड जो अमोनियम क्लोराइड की मात्रा है वो 60 mg पर 5 ml है। इसका जो यूज़ है वो थ्रोट इरिटेशन हो, वाटरी आइज हो, वेट कफ हो, नोज से जो बलगम आते हैं उसमें काफ़ी फ़ायदा होती है। इसका जो मेन इसका जो यूज है वो बलगम को बाहर निकालने के लिए, इससे लंग्स में जो बलगम होते हैं उसको बाहर निकालने के लिए बहुत ही अच्छी सिरप होती है। कंपनी है इसकी फ्रैंको इंडिया फार्मास्यूटिकल्स। इसकी जो MRP है वो 135.99 रुपीज़ होती है। हर एक मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध है।